क्या दार्जिलिंग आए हुए हैं गाइस। सीन आप देख ही रहे दार्जिलिंग का। अभी थोड़ा सा आउट ऑफ स्टेशन है। और ये दार्जिलिंग का कौन सा जगह था गाइस, भूल गए नाम इसका हम। ये देखिए यहाँ से एक नए वादियों की और तरफ देखिए। यहाँ से बाइक नीचे नहीं जा पाएगा, ये देखिए।